जब अल्लाह वोट डालने अंदर जाते तो अल्ला अपने हाथों को एला निशानी को डालने की कोशिश करे दूसरे सारे कौन को जो फायदा होता है वो तो तो हमें हाथों के तो दो सौ सीटें हमारे हैं अल्लाह एक सौ सत्तर और पाँच सीटें एम एल ए के हैं सब हमें जीतने की ट्रॉफी का ताफ़रमा एम पी ओम के हैं तो एम पी ओम की सीटें पच्चीस के पच्चीस हमें हासिल करने की ट्रॉफी का ताफ़रमाए

विघ्नौ व्यालकुलप्रमत्तगरुडोऽभिपञ्चाननः स्थिरैरङ्गै शुशभागंसस्तनोवि यसेव देव हि सञ्जरायोः दीर्घमायोः मरुदयेनावर्धयन्ति क्षतमेढमेव शतात्मानम् भवति शतमानन्दम् भवतिर्गामायोः कामानम् भवति शताय पुरुष शतेन्द्रिय आयश्ववेन्द्रिये प्रतिष्ठति साहिने नमो भयम् वै श्वभनाय कूर्महे कामान् मह्यम्